सावधान चंद्रनरेश। शांत हो जाओ विकोदर, परंतु स्मरण रहे शिशुपाल, मैं आदित्य के बंधन में नहीं बंधा हुआ हूँ। के वक्त चुराने वाले शिशुपाल, वरदान ये है कि तुम्हारा कोई वध नहीं कर सकता, परंतु मर्यादा का उल्लंघन किया तो कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारा वध करने वाले को भी तुम पर दया आ जाए।